अनीता रावत जी, स्वागत है आपका। जी नमस्ते मैडम। जी नमस्कार मैम, कहाँ से बात कर रही हैं? कटनी से बात कर रहे हैं मैडम। जी आपका नमस्ते सवाल। सर। जय हिंद रावत जी, आपका स्वागत है। जी सर। सर हमारे 2-3 सवाल हैं, बड़ी मुश्किल से फोन लगा है सर। जी जी जी। हम लड़की है 21 साल की सर, और उसके पैर में पक गया था सर, अंगूठा पक गया था सर। उसके नाखून नीचे के लिए नीचे बढ़ते हैं सर, तो उसका पैर पक गया था सर। तो उसमें हम लोग दिखवाने गए थे, तो डॉक्टर ने शुगर टेस्ट करवाई सर, तो एकदम से 485 शुगर हो गई सर उसको। तो क्या करें उसके लिए सर, बहुत छोटी एज है, खत्म हो जाए उसकी शुगर तो बहुत अच्छा रहे सर। और दूसरा सवाल है सर, हम कौन सी मंगवाया था सर, तो उसको हमने लिया सर, तो हमें 8 ही दिन में बहुत आराम हुआ, हम तो हवाई मोड़ने लगे सर। आपको बहुत बहुत धन्यवाद सर। और सर लेकिन वो एक जगह गमी हो गई थी, तो हम 3-4 दिन के लिए चले गए थे सर, तो गोंद फिगर ले जाना भूल गए सर, तो हमारा दर्द फिर वापस आ गया सर। इसे ठीक हो सकता है? ठीक। जी सर। अच्छा। और हमारे हस्बैंड को सर दिन में 2-4 बार थकती जैसी खांसी आती रहती सर, और उनको कफ आता है, कफ खांसी में सर, इनके लिए दवा बता दीजिए आप सर। ठीक है, ठीक है। हाँ देखिए, यही होता है कि जब हमें फ़ायदा हो जाता है तो हम दवा भूल जाते हैं और पार्टी में चले जाते हैं। तो ये तो दोबारा लेंगे तो ये तो 3-4 महीने लेना चाहिए। किसी को 1 महीने में भी फ़ायदा हो जाए तो उसे चाहिए 3-4 महीने लें। और एहतियात के तौर पर ये जो कुर्सी वाला शौचालय है ये यूज़ किया करें, झाड़ू पोंछा बिल्कुल ना करें। ये सब के लिए मेरा मैसेज है। तो आप तो बहुत आसानी से अच्छे हो ही जाएंगे, मुझे उम्मीद है भगवान से। और क्या है? बेटी है 21 साल की, अंगूठा पक गया था और शुगर की प्रॉब्लम है। अच्छा, हो सकता है इनको एक्सीडेंटल शुगर हो। कुछ शुगर होती है एक्सीडेंटल, अगर किसी बीमारी की वजह से, कोई इन्फेक्शन की वजह से, किसी बुखार की वजह से, तो डॉक्टर ने आपको दवा भी दी होगी, वो लें। और अगर एक्सीडेंटल होगी तो ये अच्छी हो जाती है उसी दवा से, वरना फिर ज़िंदगी भर दवा खानी है। तो कुछ बच्चियों को ऐसा होता है, कुछ मरीज़ों को। तो देख लें शुगर है कौन सी, खाना फिर दवा ली होंगी उससे कम होने लगी होगी। दवाएं ज़रूर लें एलोपैथ की, और फिर बार बार चेक कराएं 15 दिन में, महीने में, तो आपको पता चलेगा कहाँ चल रही है शुगर। और शुगर वाले तो अक्सर एक मशीन ले लेते हैं, वो खुद ही टेस्ट कर लेते हैं, तो अंदाज़ा रहता है। फिर ये है कि एक आता है, एक गोंद आता है जिसे हम जामुन का गोंद कहते हैं। आपने सुना नहीं होगा, जामुन का भी गोंद होता है, मुश्किल से भी मिलता है, नकली ना मिले असली लें। एक चुटकी रोज़ाना जामुन का गोंद 1 बार या 2 बार बस खाने से पहले खिला दिया करें पानी से। फिर देखें आप उनकी शुगर। एक मशीन ले लीजिए जिससे आप टेस्ट कर सकें। टेस्ट करने का तरीका यह है कि सुबह अगर रात को 9 बजे खाना खाया है और उसके बाद कुछ नहीं खाया, तो सुबह 9 बजे उसे टेस्ट करें, तो आपको फ़ौरन रिज़ल्ट मिल जाए कितनी है। अगर वो 100 के अंदर आती है खाली पेट की, तो ये बहुत अच्छी है। और खाना खा लें, फिर खाना खाने के बाद 2 घंटे बाद चेक करें कितनी आती है, 140 के अंदर में आती है या ज़्यादा आती है। ये तरीका है, इसको इस्तेमाल करें और पता करें अपनी शुगर का। हर शख्स को इतनी जानकारी होनी चाहिए कि वो अपना इलाज कर सके या अपना मुआयना कर सके, यानी चेकअप कर सके। हस्बैंड को खांसी कफ? हस्बैंड को अगर सिगरेट पीते हैं तो खांसी कफ कभी कभी रहेगा। दवाएं बहुत हैं, एक नुस्खा मैं घरेलू बताता हूँ, वो काफ़ी कामयाब है। सपिस्तान, उन्नाब, अलसी, 3 चीज़ें हैं, ये 3 दवाएं हैं। सपिस्तान, उन्नाब, अलसी 100-100 ग्राम खरीदें। और आपके किचन में होती है पीपलें, जिसे पीपला मूल कहते हैं, गरम मसालों में शहतूत जैसी होती है,
ये 30 ग्राम, बाकी चीज़ें 100-100 ग्राम पाउडर बना के 1 चम्मच सुबह निहार मुँह पिलाएं। और ये हस्बैंड लोग बहुत चाय के शौकीन होते हैं, तो ये खिला के एक कप चाय मेरी तरफ से गर्मा गर्म पिला दें। और बहुत ज़्यादा परेशानी तो रात को भी 1 चम्मच ही खिलाकर चाय पिलाएं या गर्म पानी पिला दें, बस काफ़ी है आपके हस्बैंड के लिए। जी।